तो आपने क्या है कि बॉडी एकदम लूज छोड़ना है, और अगर बोन्स की आवाज आती है तो घबराना नहीं है, एकदम लूज छोड़ना है। लूज छोड़ेंगे एकदम, सर अंदर रखेंगे, वेरी गुड, लूज। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सीधे होकर लेटेंगे। एकदम लूज छोड़ेंगे और इजी करेंगे। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इजी। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, उल्टे होकर लेटेंगे। थोड़ा सा लेंगे और कुछ ठीक है, पूरा बॉडी हम लूज छोड़ेंगे, टाइट नहीं करेंगे पोर्शन, ठीक है। शोल्डर में टेंशन लेते हैं आपको, और आगे लेंगे और लूज करेंगे, बॉडी में लूज छोड़ो, छोड़ दो, हाथ छोड़ दो। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, कन्वर्ट करेंगे, इजी। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सीधे। देखिएगा आपका ये वाला पैर जो है छोटा सा माइनर सा छोटा होता है, 1.5 इंच छोटा है, देखिएगा, ठीक। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज छोड़ेंगे, सर्वाइकल एकदम लूज छोड़ना है, ठीक है, लूज, इजी, वेरी गुड। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इजी, इजी करेंगे। या फिर लेंगे इस तरीके से, सामने पूरा वेट उल्टे छोड़िए, इजी। स्पाइन यूज करेंगे, ये भी यूज करेंगे, हाथ यूज करेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, चलिए चल के देखिए कैसे लग रहा है। बैक देखेंगे, सर्वाइकल देखेंगे, गर्दन चला के देखेंगे और पैर में चला के देखेंगे कैसे लग रहा है। शोल्डर चला के देखेंगे, इजी। थोड़ा सा बताएंगे बिफोर ट्रीटमेंट और आफ्टर ट्रीटमेंट कैसा लग रहा है? आफ्टर ट्रीटमेंट बहुत बेटर है। मतलब किस किस में चेंज कर रहा है? और बॉडी पूरे बॉडी रिलैक्स हो गया। तो आज ये फर्स्ट सेशन है आपका, थोड़ा सा बताएंगे आपको मतलब किस किस चीज में पहले क्या लग रहा था और अब क्या लग रहा है? मुझे हाथ पैरों में बहुत दर्द हो रहा था, बॉडी पेन, बैक पे बहुत दर्द था, देखा भी नहीं जाता, मुझे बताइए बहुत अच्छा है। तो अभी कंफर्टेबल फील कर रहा है, फर्स्ट सेशन है।